पकड़िए पकड़िए पकड़िए, देखिए पकड़िए क्या कर रहा है। फालतू कबूतर है सर, हम्म, ये फालतू कबूतर, देखिए इसका पंख रंगल है। इसीलिए मैं कह रहा था ना। ये कौन सा है जानवर? कबूतर ही है ये। ये रात में इतनी, हाँ कोई बेचारा। और जानवर नहीं ना है? नहीं कबूतर ही। छोड़ गया अपना ना माता के दरबार में। हाँ ये कुछ पहाड़ी चोट लगा कबूतर। लगा, कुछ जानवर खाया क्या उसको? लाल नहीं देखे, नहीं नहीं, वो रंगा होगा हो चोटी गया, नहीं ना है? पकड़ के कोई रंग दिया होगा। चोटी नहीं ना है? नहीं चोटी नहीं। उड़ भी नहीं रहा है तो? अरे उड़ जाएगा, उसको दिख नहीं रहा ना, कहाँ? रात में दिख नहीं रहा उसको। रात में कब बज रहा है इसमें? 11-10 साढ़े 10 बजे। हम्म? दिख नहीं रहा, नहीं तो वो तुरंत उड़ जाता अब ना तो। हाँ और क्या? ये डर रहा ना? हाँ डर रहा है। देखिए डर रहा चल रहा है। वहीं बैठेगा, हो सकता है रात को डेली आके बैठता हो। अब देखिए उड़ाइए तो जरा। गुप्ता धाम में भी इस तरह बनाना चाहिए हमको। अभी करंट गई भी नहीं किया तो कैसे बनेगा? लाइट जाएगा तभी तो। लाइट तो चला देते लोग, चलता इन्वर्टर भी चला देते। सोलर का तो इतना इंतजाम कर सकते हैं। सोलर से बना सकते हैं, इतना तेज चला सकते हैं, बहुत तेज जगह। बहुत बढ़िया इंतजाम कर देते हैं। मुझे तो लगता है ना कि वो बहुत वेस्ट जा रहा है, उतना अच्छा। ये कहाँ पे इसमें राती कम के लिए आयल हुआ? मुंडेश्वरी माता, मुंडेश्वरी माता में। यही सब का जगमुग जगमुग तारा जला था का? ये सब नीचे है। नीचे घर है तो ये मंदिर बंद करा दिले हुआ? मंदिर तो बंद हो गया 7 बजे। 7 बजे? कब खुली? 6 बजे के बाद। तब तक हम लोग यहीं पे विश्राम करेंगे। चलिए कहाँ कराएंगे? ऊपर में है कहीं। तो कहाँ मतलब वही चलिए रुकिए, कुछ चादर उधर बिछना है? चादर उधर लिए है ना? हाँ चादर है। चलिए तब चलिए आगे बढ़िए, हम लोग को ले चलिए आगे आगे। महाराज जी भी देखिए हम लोग के साथ चल रहे हैं आगे आगे। सीढ़ी की ओर और खेला खत्म। बंसराज भैया हाँ। आइए। जय माता मुंडेश्वरी, जय माँ भवानी। नवरात्र से पहले हम लोग की 9 दिन की जय माता दी। क्या बात है।